हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है यूट्यूब चैनल हेल्थ जानकारी पर। सर्दी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है। सर्दी जुकाम खांसी होना ऐसे सीजन में स्वाभाविक है। मार्केट में सर्दी जुकाम खांसी की कई मेडिसिन आती हैं। ऐसे में डाउट होता है, कंफ्यूजन होता है, कौन सी मेडिसिन ली जाए जिससे सर्दी जुकाम खांसी ठीक हो जाए। आज हम कुछ सिलेक्टेड मेडिसिन के बारे में बताएंगे जो कि सर्दी जुकाम खांसी में राहत पहुंचाएगी और इसका लगातार कुछ दिन तक सेवन करने से सर्दी जुकाम खांसी कंप्लीटली सही हो जाएगी। सर्दी जुकाम को ठीक करने के लिए एंटी एलर्जिक मेडिसिन मतलब लीवोसिट्रिजिन या सेट्रिजिन 5 mg टेबलेट का उपयोग दिन में एक बार किया जाता है। लीवोसिट्रिजिन और सिट्रिजिन टेबलेट एंटी हिस्टामिनिक ग्रुप की मेडिसिन होती है जो कि हमारे अनवांटेड सिक्रीशन को रोक देती है। क्लोरोफेनेरामीन मलिएट मेडिसिन 2 या 4 mg टेबलेट दिन में एक बार ली जाती है। इसे मार्केट में सीपीएम नाम से जाना जाता है। इस टेबलेट को लेने से थोड़ा ड्रॉसीनेस ज़्यादा आता है। ड्रॉसीनेस का मतलब नींद जैसी आती है। एलर्जी से ही सर्दी जुकाम खांसी होती है। फेनेरामीन मलिएट 25 mg से 50 mg जो कि मार्केट में एविल नाम से जानी जाती है, इसका उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट लेवल की मेडिसिन टेबलेट मॉन्टेयर एलसी, इसका प्रयोग किया जाता है। मॉन्टेयर एलसी लीवोसिट्रिजिन और मॉन्टेल्यूकास्ट का कॉम्बिनेशन होता है। यह सर्दी जुकाम और बहती नाक के लिए बहुत ही अच्छी मेडिसिन होती है। हालांकि ये थोड़ी महंगी आती है लेकिन इसका काम भी बहुत ज़्यादा अच्छा है।